अस्सलाम वालेकुम। आपके इस चैनल TGS द गेमिंग स्टोर पे वन सेकेंड आपको खुश आमदीद कहते हैं। तो पेश खिदमत है जी हमेशा की तरह एक ज़बरदस्त वीडियो के साथ, जो कि एक बहुत ही स्पेशल वीडियो होने वाली है और ये है एक कंप्लीट पीसी बिल्ड की। और ये पीसी बिल्ड जो है ये एक हमारे मोहतरम दोस्त मलिक अफ़ान अहमद जो कि बैरिया टाउन इस्लामाबाद से ताल्लुक़ रखते हैं, उनकी बिहाफ पे इंशाल्लाह तैयार की जाएगी। तो सबसे पहले आपको कुछ इस बिल्ड में यूज़ जो कंपोनेंट्स होंगे उनका इंट्रोडक्शन दे देते हैं और उसके बाद बढ़ते हैं पीसी बिल्ड करने की जानिब। तो जैसा कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, ये है हमारे पास ग्राफिक्स कार्ड जो कि इस पीसी बिल्ड के अंदर इंशाल्लाह हम इस्तेमाल करेंगे। ये जो है वो 1065 GB गीगाबाइट का बैक प्लेट के साथ है और यहाँ पे आप देख सकते हैं बैक प्लेट की लुक गीगाबाइट की ब्रांडिंग के साथ 1065 GB ये ग्राफिक कार्ड यूज़ करेंगे इंशाल्लाह इस पीसी बिल्ड में। हमारा नेक्स्ट कंपोनेंट है XPG Spectrix D60G जो कि 3600 मेगाहर्ट्ज़ बस स्पीड के साथ टोटल 16 GB रैम है ये। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये ASUS Aura Sync गीगाबाइट RGB फ्यूजन MSI मिस्टिक लाइट और ASRock पॉलीक्रोम सिंक को भी सपोर्ट करती है। डायमंड कट के अंदर इंतहाई खूबसूरत और इंतहाई ज़्यादा एफिशिएंट ये रैम है। और ये होगा इस कंप्लीट पीसी का न्यूरल नेटवर्क यानी कि प्रोसेसर, और वो हम यूज़ करने वाले हैं Ryzen 5 3600 जो कि 32 MB कैश के साथ 6 कोर 12 थ्रेड प्रोसेसर है ये। और हमारा नेक्स्ट कंपोनेंट जो है वो XPG Gimmix S11 Pro 256 GB कैपेसिटी के साथ ये NVMe जो है वो हम इस पीसी बिल्ड में इंशाल्लाह यूज़ करने वाले हैं Gimmix S11 Pro। और आपको बताते चलें कि इसकी रीड स्पीड जो है वो 3500 Mbps और राइट स्पीड जो है वो 3000 Mbps इसकी राइट स्पीड है। बहुत ही फास्ट NVMe है। तो ये है जी वो जो हम इस पीसी बिल्ड में इंशाल्लाह यूज़ करेंगे आज। और यहाँ पे हमारे पास मौजूद है कूगर ब्रांड की जानिब से XTC 550 वाट पावर सप्लाई जो कि सामने आप देख पा रहे होंगे कि एक्टिव PFC के साथ है, मीन एक्टिव पावर फैक्टर करेक्शन के साथ है। बहुत ही एफिशिएंट और ज़बरदस्त पावर सप्लाई है ये, बिकॉज़ हमने अपनी अक्सर पीसी बिल्ड्स में इसको यूज़ किया एंड वी फाउंड इट रियली एक्सीलेंट। ये इसकी दूसरे एंगल से लुक है। तो इंशाल्लाह इस पावर सप्लाई को हम यूज़ करेंगे अपनी पीसी बिल्ड में। और ये है जी वो सरफेस जिस पे तमाम कंपोनेंट्स इंशाल्लाह फ़िक्स होंगे। और ये B450 Tomahawk Max 2 जो कि Ryzen 5th Gen तक सपोर्टेड है और इसको हम यूज़ करेंगे अपनी इस पीसी बिल्ड में। और आपको बताते चलें कि ये वाला जो है ये हमारे पास जेन्युइन US इंपोर्टेड वर्जन मौजूद है Tomahawk Max 2 का। और ये हैं जी सिम्फनी डार्क फ्लैश ब्रांड की जानिब से सिम्फनी TR240 जो कि एक इंतहाई खूबसूरत लिक्विड कूलर है। ये हम यूज़ करेंगे अपनी इस पीसी बिल्ड में। और आपको बता दें कि ये यहाँ पे एज़ यू कैन सी हाई CP वैल्यू के साथ है। ये बहुत ही एफिशिएंट बहुत ही खूबसूरत ये लिक्विड कूलर है जिसको AIO कूलर भी आप कह सकते हैं। और इस जानिब आप देख पा रहे होंगे थर्मल टेक ब्रांड की जानिब से लेवल 20 MT ARGB केसिंग जिसकी लुक जो है वो आप सामने देख पा रहे हैं। काफ़ी बिल्ड में हम इसको यूज़ भी कर चुके हैं। चूँकि ये ARGB केसिंग है तो वंस अगेन ये ASUS Aura Sync गीगाबाइट RGB फ्यूजन MSI मिस्टिक लाइट और ASRock पॉलीक्रोम सिंक को जो है वो सपोर्ट करती है। और उनके साथ एड्रेसेबल हेडर्स के साथ इसको कनेक्ट किया जा सकता है। तो बढ़ते हैं पीसी बिल्ड की जानिब। और पीसी बिल्ड की जानिब बढ़ने से पहले आपको ये बता दें कि इस पीसी बिल्ड में जितने भी कंपोनेंट यूज़ किए जा रहे हैं इन तमाम की अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू जो है वो एक डेडिकेटेड वीडियो की शक्ल में हमारे चैनल पे ऑलरेडी मौजूद है। और अगर आप चाहें तो उसको एक डेडिकेटेड वीडियो की शक्ल में आप देख सकते हैं। तो चलते हैं जी अल्लाह का नाम लेके शुरू करते हैं इसको पीसी बिल्ड करना। तो सबसे पहले हम लाएंगे यहाँ पे मदरबोर्ड और इसको जो है वो ओपन करके इसके कुछ कंपोनेंट्स जो इंटरनल एसेसरीज़ वगैरह हैं उसका इंट्रो देंगे आप। तो ये है जी हमारा एक बहुत ही डिसेंट एंड हॉट फेवरेट मदरबोर्ड B450 Tomahawk Max 2 एज़ टोल्ड अर्लियर जेन्युइन US इंपोर्टेड। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि फ़र्स्ट ऑफ ऑल इसमें से ये मदरबोर्ड निकला है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये है B450 Tomahawk Max 2 अपनी जेन्युइन सील के साथ। बहुत ही खूबसूरत
और हॉट फेवरेट मदरबोर्ड है ये गेमर्स का। इसके साथ ही हमें यहाँ पे ये M.2 सीक्रियो 3 मिल जाते हैं। और बाकी एसेसरीज़ को देखते हैं तो इसमें ये कुछ MSI का वेलकम ब्रोशर है, 2 जो है वो इसके अंदर SATA केबल्स मौजूद हैं, एक MSI की DVD मौजूद है, ये एक वंस अगेन एक थैंक्स गिविंग काइंड ऑफ स्टिकर है, ये MSI का लोगो गेमिंग के लिए, ये है जो उसका क्विक इंस्टॉलेशन गाइड जिसमें इसकी सर्जिकल डिटेल मौजूद है, लेकिन डिटेल्ड सर्जिकल डिटेल जो है वो आप इस बुकलेट के अंदर B450 जहाँ पे लिखा हुआ है इसके अंदर देख सकते हैं। और यहाँ पे आपको कंप्लीट इसकी जो डिटेल है वो प्रोवाइड की जाती है। और उसके साथ साथ लास्ट बट नॉट द लीस्ट ये इंतहाई खूबसूरत ज़बरदस्त किस्म का बैक आयो पैनल भी इसके अंदर से निकला है। तो ये वो तमाम एसेसरीज़ हैं जो इस मदरबोर्ड में मौजूद है। तो बढ़ते हैं जी, इस मदरबोर्ड को ओपन कर लेते हैं। एंटी स्टैटिक बैग के साथ ये ऑलरेडी है, तो इसी के ऊपर इसको इलेक्ट्रोस्टैटिक डिस्चार्ज से बचाने के लिए हम रख देंगे। एंड यू कैन सी हाउ ब्यूटीफुल इट इज़। खूबसूरत हीट सिंक्स के साथ डिजिटल VRMs इसकी पावरफुल हैं, IM4 सॉकेट, 4 रैम स्लॉट्स। और बाकी जो है वो अगर आप इसको एक डेडिकेटेड वीडियो की शक्ल में देखना चाहें तो इस मदरबोर्ड की अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू जो है वो डिटेल्ड हमारी यूट्यूब चैनल पे अपलोडेड है, वो भी आप देख सकते हैं। इस जानिब यहाँ पे आप प्लास्टिक लेमिनेशन देख सकते हैं इसकी। और ये है जी हमारा टोमाहॉक मैक्स 2 जो इंशाल्लाह इस PC बिल्ड में यूज़ होगा। और ये जो है वो PCI आर्मर स्लॉट आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। और ये हैं जी हमारे पास 8x2 स्टिक्स 3600 मेगाहर्ट्ज़ डायमंड कट के साथ इंतहाई खूबसूरत रैम्स XPG D60G, जिनको हम यहाँ पे अब कट कर लेते हैं और इसको इंस्टॉल करेंगे। तो दिस इज़ द फर्स्ट कंपोनेंट। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हाउ ब्यूटीफुल दे आर एंड व्हेन इन ऑपरेशन। तो इनकी लुक ही बहुत खूबसूरत और बहुत ज़्यादा डिफरेंट होती है। तो ये है हमारे पास XPG D60G 3600 मेगाहर्ट्ज़। तो चलिए इनको इंस्टॉल करते हैं। और एक अच्छी बात यह है कि इन रैम्स को खोलते ही एक इंतहाई खूबसूरत सी खुशबू बड़ी प्यारी सी जो कि नई इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स के अंदर से आती है वो आई है। तो ये है हमारे पास, इसको हम फिक्स करते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल फर्स्ट स्लॉट के अंदर एंड जेंटली प्लेस इट एंड देन पुश इट वेरी जेंटली। और 2 दफ़ा आपको क्लिक साउंड आई होगी, जिसका ये मतलब है कि रैम जो है वो प्रॉपरली लॉक हो चुकी है। हम इसको 1.3 कन्फिग्रेशन में चूँकि लगा रहे हैं ताकि डुअल चैनल मेमोरी जो है उसको हम उसका बेनिफिट अवेल कर सकें। तो इसी तरीके से ये जो सेकंड रैम है इसको इंस्टॉल करेंगे, बट यू नीड टू एंश्योर कि कोई भी इसका जो इलेक्ट्रॉनिक ओपन पार्ट है इसको आप टच ना करें। तो ये जा रही है जी हमारी सेकंड रैम थर्ड स्लॉट के अंदर। और आपको वंस अगेन एक डबल क्लिक साउंड आई होगी, जिसका ये मतलब है कि ये रैम भी प्रॉपरली लॉक हो चुकी है। तो अब बढ़ते हैं इसके अंदर NVMe इंस्टॉल करते हैं और इन तमाम बॉक्सेस को तमाम एसेसरीज समेत वापस पैक कर दिया जाएगा और कस्टमर तक जो है ये एज सच ईच एंड एवरी एसेसरी जो है वो इसकी वापस पहुंचाई जाएगी, इंक्लूडिंग अ सिंगल सीक्रियो। तो ये है जी वो NVMe जो आपको पहले दिखाई गई थी। तो इसको कर लेते हैं ओपन। और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे और ब्यूटीफुल इट इज़। और ये प्रॉपर अपने हीट सिंक के साथ आती है, चूँकि इसकी काफ़ी अल्ट्रा स्पीड है तो ये अपने हीट सिंक के साथ मौजूद है। यहाँ पे आपको ये एक चीज़ बताते चलें कि बिफ़ोर इंस्टॉलिंग द NVMe यू नीड टू एंश्योर कि ये स्टैंड ऑफ जो है ये प्रॉपर डिस्टेंस पे मौजूद है। और चूँकि 80 mm जो है वो इसकी लेंथ होती है, तो आई नो इट्स ऑलरेडी एट इट्स प्रॉपर पोजीशन। तो इस NVMe को M.2 सॉकेट के अंदर हम जेंटली प्लेस करके हल्का सा पुश करेंगे एंड इट्स लॉक्ड नाउ। और इसको M.2 सीक्रियो जो कि बॉक्स के अंदर मौजूद था उसकी मदद से लॉक कर देंगे। तो यहाँ पे इस M.2 सीक्रियो की मदद से हम इस NVMe को कर देते हैं लॉक। सो इट्स फिक्स नाउ प्रॉपरली। और आपको ये चीज़ बता दें कि यहाँ पे
ये जो प्रोटेक्टिव लेमिनेशन मौजूद है इसको हम पहले नहीं उतारेंगे, बल्कि राइट एट द टाइम ऑफ पावर टेस्ट इंशाल्लाह इसको उतारेंगे। तो अब इसमें इंस्टॉल करते हैं अपना प्रोसेसर, इट्स न्यूरल नेटवर्क। तो ये आप देख सकते हैं जी Ryzen 5 3600 मौजूद है हमारे पास। ये मत समझिएगा कि ये ज़ख्मी है और इसको पट्टियाँ लगी हुई हैं, बल्कि इसको प्रोटेक्शन के लिए यहाँ पे टेप से सील किया गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जी ये Ryzen 5 3600 जिसको हम इंस्टॉल करेंगे इस मदरबोर्ड के अंदर। तो फर्स्ट ऑफ़ ऑल इस लैच को बहुत जेंटली आपने ऊपर उठा लेना है और उसके बाद इसकी अंडर साइड को आपने हरगिज़ भी टच नहीं करना। और इसके ऊपर ये जो गोल्डन कॉन्टैक्ट पॉइंट आपको शायद यहाँ पे कैमरा फोकस कर पा रहा है या नहीं, यहाँ पे अब आपको नज़र आ रहा होगा। इसको सॉकेट के साथ अलाइन करने के बाद इसको जेंटली आपने प्लेस कर देना है और ये ख़ुद ब खुद जो है वो उसके अंदर सॉकेट के अंदर बैठ जाएगा और किसी किस्म की इसमें मूवमेंट जो है वो मौजूद नहीं है। वंस यू आर 100% श्योर इट्स प्रॉपरली लॉक्ड, तो इस लैच को वंस अगेन आप जो है वो लॉक कर देंगे। तो अब हमारा प्रोसेसर भी इंस्टॉल हो चुका है। तो हमारा मदरबोर्ड जो है इंक्लूडिंग इट्स पेरिफेरल्स हो गया है रेडी। तो ये बताते चलें आपको कि अल्हम्दुलिल्लाह गेमिंग स्टोर पे जितने भी पीसी तैयार किए जाते हैं उनको इंतहाई ज़्यादा नफासत और एहतियात के साथ तैयार किया जाता है। तो चलिए इसको करते हैं साइड पे। जो तमाम बॉक्सेस हैं इनको वापस पैक करके रखते हैं ताकि ये कस्टमर तक पहुंच सकें। और अब हम जो है वो खोलते हैं केसिंग को, उसकी वायरिंग अनलॉक करते हैं और केसिंग का माहौल कुछ आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पे आप थर्मल टेक की ब्रांडिंग देख सकते हैं। टेम्पर्ड ग्लास फ्रंट पे और साइड पे इसमें मौजूद है। और ये आप देख सकते हैं इस केसिंग की लुक, इट विल लुक लाइक दिस। और काफ़ी बड़ी केसिंग है, स्ट्रॉन्ग बिल्ड क्वालिटी के साथ है और इसका वेट जो है वो भी काफ़ी अच्छा है। और सामने आप लेवल 20 MT ARGB भी देख पा रहे हैं। और ये वो डिफरेंट सिंक्रोनाइजेशन सॉफ्टवेयर्स हैं जिनके साथ ये कंपेटिबल है। ये है जी हमारे पास थर्मल टेक लेवल 20 MT, जिसके अंदर से ये एक बुकलेट, इसका डिटेल बुकलेट मौजूद है और कुछ सीक्यूज का सेट होगा, मे बी वो इसके अंदर होगा, उसको चेक करते हैं। और साथ ही इस केसिंग की रस्में घूंघट उठाई अदा करते हैं कुछ इस तरीके से। वाओ माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत, बहुत ही ज़बरदस्त केसिंग, खूबसूरती, स्टाइल एंड क्वालिटी ये सब मौजूद हैं इस केसिंग के अंदर। तो इसको खोलते हैं, इसकी वायरिंग को ओपन करते हैं, फिर आपको मज़ीद दिखाते हैं। तो यहाँ पे इसकी फ्रंट लुक आप देख पा रहे होंगे और इसके ऊपर ये वाला जो है ये प्रोटेक्टिव लेमिनेशन अभी तक मौजूद है, ज़ाहिर है जिसको हम बिल्कुल नहीं उतारेंगे। और इस जानिब जो है यहाँ पे आप ये टेम्पर्ड ग्लास पैनल देख सकते हैं, सामने जो है वो इसकी कुछ वायरिंग मौजूद है। तो चलिए इसको ओपन करते हैं। तो ये है जी इसकी लुक, सामने आप देख पा रहे होंगे। इसके अंदर वही 3 ARGB फैंस, काफ़ी वाइड केसिंग, फुल ATX मदरबोर्ड को ये सपोर्ट करती है। यहाँ पे कुछ इसके हेडर्स मौजूद हैं, SSD के लिए जगह मौजूद है, यहाँ नीचे फ़ैन इंस्टॉल करने के लिए जगह मौजूद है। और ये जो है वो PSU श्राउड जो है वो ऑलरेडी इसके अंदर मौजूद है। इट्स डेफिनेटली एन अल्टीमेट ब्यूटी, स्टाइल एंड क्वालिटी। सामने आप लिक्विड कूलर के लिए जगह देख पा रहे हैं, लेकिन जबकि सामने जो है ये दूसरी साइड पे ऑपोजिट आपको वो भी दिखा देते हैं। तो ये है जी इसकी दूसरी साइड, जहाँ पे आप वर्टिकली अगर लिक्विड कूलर माउंट करना चाहें तो उसके लिए ये डस्ट फिल्टर भी सामने मौजूद है, यहाँ भी आप माउंट कर सकते हैं। एंड यू कैन नोटिस कि हाउ बिग द केसिंग इज़। और ब्लैक एंड सिल्वर एस्थेटिक्स के साथ ये इंतहाई खूबसूरत और ड्यूरेबल केसिंग है। तो चलिए इसकी वायरिंग जो है इस साइड से भी इसको मेटल शीट भी ओपन करते हैं, इसकी वायरिंग को भी ओपन करते हैं और फिर मज़ीद आपको दिखाते हैं। तो इस केसिंग के अंदर जी हमें ये कुछ केबल्स मिली हैं, कुछ स्क्रूज़ मिले हैं, कुछ केबल टाइज़ मिली हैं जो कि इसके अंदर ऑलरेडी प्रोवाइडेड थी। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये ARGB हेडर्स के लिए ये केबल मौजूद है। थर्मल टेक के कुछ स्टिकर, कुछ केबल टाइज़ ये भी मौजूद हैं। यहाँ पे आप ये केबल मैनेजमेंट के लिए जो टाइज़ प्रोवाइडेड हैं ये भी देख सकते हैं। थर्मल टेक के स्टिकर, ये सॉफ्ट पैडिंग जो कि हार्ड ड्राइव वगैरह इंस्टॉल करने के लिए यूज़ होती है। और इसके अंदर ये CPU सेट भी मौजूद है जिसमें तमाम CPUs जो हैं वो ऑलरेडी प्रोवाइडेड हैं
और आपको कोई भी जो है वो बाहर से बाई करने की ज़रूरत नहीं है। और साथ ही जो है वो बीप साउंड के लिए ये एक स्पीकर भी मौजूद। तो यहाँ पे नीचे की जानिब ये आप एक डस्ट फिल्टर भी देख पा रहे होंगे। ये पावर सप्लाई जो है वो इस जगह पे माउंट होगी, जिससे इसकी वेंटिलेशन जो है वो भी बहुत अच्छी रहेगी और ये डस्ट फिल्टर जो है उसके तौर पे भी काम करेगा। सामने आप ये जो है वो इसकी ARGB कंट्रोलर हब देख सकते हैं और ये जो है वो पूरे इसके ARGB सिस्टम को कंट्रोल करेगी। और यहाँ पे हमारे पास कुछ हेडर्स मौजूद हैं जो कि ड्यूरिंग दिस PC बिल्ड जो है वो डिफरेंट जगह पे लगेंगे। और सामने जो है ये एक और SSD इंस्टॉल करने के लिए जगह मौजूद है। यहाँ पे फर्स्ट इंटरेस्टिंग थिंग इज़ कि 2 हार्ड ड्राइव बेस जो हैं वो प्रोवाइडेड हैं, जिससे आप 2 हार्ड ड्राइव जो है वो इसके अंदर इंस्टॉल कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं जी, इसकी वायरिंग ओपन करते हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि एक मैस ऑफ वायर्स जो है वो जनरेट होना शुरू हो चुका है। अभी तो फिल्म शुरू हुई है और सामने आप जो स्टैंड ऑफ्स हैं इनकी पोजीशन वाज़े तौर पे देख पा रहे होंगे। तो यू नीड टू इंश्योर कि स्टैंड ऑफ जो है वो तमाम अपनी प्रॉपर पोजीशन पे होने चाहिए। कोई भी चीज़ जो है वो एक्स्ट्रा मौजूद ना हो, अदरवाइज़ फौरी तौर पे ये मदरबोर्ड को डैमेज कर सकती है। और इस जानिब जो है ये हमारे पास जो हमने तैयार करके मदरबोर्ड रखा था ये हमारे पास मौजूद है। तो चलिए इसको इंस्टॉल करते हैं इस केसिंग के अंदर। तो मदरबोर्ड जो है आप सामने देख सकते हैं कि हाउ ब्यूटीफुली द सिस्टम इज़ बीइंग क्राफ्टेड। मदरबोर्ड को हमने कर लिया है इंस्टॉल प्रॉपरली फिक्स। टॉप पे आप ये मैग्नेटिक डस्ट फिल्टर देख पा रहे होंगे, इसके नीचे इंशाल्लाह लिक्विड कूलर हम फिक्स करेंगे। तो ये है अब तक की सिस्टम की लुक। तो चलिए इसमें अब जो है वो पावर सप्लाई इंस्टॉल करते हैं, हार्ड ड्राइव इंस्टॉल करते हैं और फर्दर आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास मौजूद है जी सीगेट स्काईहॉक सर्विलियंस। और आपको बताते चलें कि दिस हार्ड ड्राइव इज़ एक्चुअली डिज़ाइन टू वर्क अराउंड द क्लॉक। 2 टेराबाइट कैपेसिटी के अंदर ये हार्ड ड्राइव मौजूद है और इसको इंस्टॉल करते हैं। और इसके साथ साथ ये हमारे पास मौजूद है कूगर ब्रांड की जानिब से XTC 550 APFC के साथ 80+ रेटिंग के साथ इसको इंस्टॉल करते हैं अपने सिस्टम के अंदर। तो ये है जी हमारे पास XTC कूगर ब्रांड की जानिब से 550। तो इसको कर लेते हैं ओपन। और आपको दिखाते हैं कि इसके अंदर क्या क्या एसेसरीज़ जो है वो मौजूद हैं। तो ये है जी पावर सप्लाई और इसको करते हैं ओपन। तो यहाँ पे हमारे पास फ़र्स्ट ऑफ ऑल ये एक बहुत ही ज़बरदस्त केबल जिसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, चूँकि हम पहले भी ये पावर सप्लाई जो है वो यूज़ करते रहे अपनी PC बिल्ड के अंदर। और यहाँ पे मौजूद है इसकी केबल्स जो आप देख सकते हैं कि ऑल्दो इट्स अ नॉन मॉड्यूलर पावर सप्लाई, लेकिन इसकी बिल्ड जो है, जो इसकी केबल्स हैं, कनेक्टर्स हैं, दे आर जस्ट लाइक द मॉड्यूलर पावर सप्लाई। तो इसको करते हैं ओपन और इसके अंदर से फ़र्स्ट ऑफ ऑल ये एक तावीज़ बरामद होता है और इसके साथ साथ जो है ये कुछ सिक्रूज़ और फर्दर केबल मैनेजमेंट के लिए कुछ टाइज जो हैं वो इसके अंदर से और निकली हैं। तो चलें पावर सप्लाई को बाहर निकालते हैं। तो ये है जी पावर सप्लाई इटसेल्फ, इंतहाई खूबसूरत। यहाँ पे आप कूगर की एम्बॉस्ड ब्रांडिंग देख पा रहे होंगे और यहाँ पे भी कूगर की एम्बॉस्ड ब्रांडिंग है। इस जानिब जो है वो इसके टेक्निकल पैरामीटर्स जो हैं वो मेंशन किए गए हैं। तो चलिए इस सप्लाई को, वायरिंग को खोलते हैं और इसको इंस्टॉल करते हैं। सप्लाई प्लस हार्ड ड्राइव इनको इंस्टॉल करते हैं सिस्टम के अंदर। तो चलिए सबसे पहले इस वायरिंग को ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे सबसे पहले इट्स काइंड ऑफ स्नेक जो कि मेन ATX कनेक्टर है मदरबोर्ड का। यहाँ पे PCIe स्लॉट्स मौजूद हैं, CPU पावर मौजूद है और उसके साथ साथ कुछ मोलेक्स कनेक्टर आप यहाँ पे देख पा रहे हैं और साथ ही जो है वो ये SATA केबल्स भी मौजूद हैं।
तो जैसा कि आपको पहले दिखाया गया था कि यहाँ पे दो हार्ड ड्राइव बेस जो हैं वो मौजूद हैं, तो हार्ड ड्राइव केज के अंदर इस ड्राइव को हम फिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि हमने हार्ड ड्राइव को इसके केज के अंदर फिक्स कर दिया और अब इसको यहाँ पे स्क्रू टाइट कर देंगे एंड इट्स फर्मली फिक्स्ड नाउ। तो हार्ड ड्राइव हो चुकी है जी फिक्स। अब हम बढ़ते हैं पावर सप्लाई इंस्टॉल करने की जानिब और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि इस एरिया के अंदर जो पावर सप्लाई है इसको फिक्स किया जाएगा और इसकी ये जो फ़ैन की डायरेक्शन है ये नीचे की जानिब होगी ताकि यहाँ से हॉट एयर जो है वो ये एग्जॉस्ट कर सके। और अब इसको स्क्रू टाइट करते हैं वंस अगेन। तो ये है सिस्टम की बैक साइड से लुक। आप सामने देख पा रहे होंगे कि बैक आईओ पैनल जो है ये इंस्टॉल हो चुका है, मदरबोर्ड, और इस जानिब जो है ये हमारे पास पावर सप्लाई हमने फ़िक्स कर ली है। दूसरे एंगल से भी आपको दिखा देते हैं। यहाँ पे भी आप देख पा रहे होंगे, ये आप वाज़े तौर पे देख पा रहे होंगे कि काफ़ी एक मैस ऑफ वायर्स जो है ये शुरू हो चुका है। इसको इंशाल्लाह जल्दी मैनेज किया जाएगा। अब हम बढ़ते हैं अपने इस लिक्विड कूलर की जानिब। इसको खोलते हैं, कन्फिगर करते हैं, इसको सिस्टम के अंदर फिक्स करते हैं और फिर मज़ीद आपको दिखाते हैं। तो ये है जी लिक्विड कूलर, जैसा कि आपको पहले दिखाया गया था। इसको ओपन कर लेते हैं और इसके कुछ कंपोनेंट्स के बारे में आपको शॉर्ट ओवरव्यू दे देते हैं। यहाँ पे ये स्टायरोफोम शीट, सिम्फनी TR240 का बुकलेट, इसके साथ दो डार्क फ्लैश के इंतहाई खूबसूरत रिंग फैंस एंड दिस इज़ द सेकंड वन यू कैन सी। तो लेट्स कीप देम असाइड। और उसके साथ ही हमारे पास ये बैगेज जो है इसके अंदर तमाम स्क्रूज़, इंटेल की ब्रैकेट्स, AMD की ब्रैकेट्स, तमाम एसेसरीज़ जो है वो यहाँ पे मौजूद हैं ऑलरेडी। और ये है जी हमारा मेन कूलर यूनिट। और यू कैन सी कि हाउ वाइड द ब्यूटीफुल कॉपर प्लेट इज़। तो इस जानिब जो है ये रेडिएटर मौजूद है, इसके अंदर इसका एल्युमिनियम रेडिएटर मौजूद है। तो चलिए इसको खोलते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि प्लास्टिक लेमिनेशन इंटैक्ट है, लेकिन कॉपर ब्रश्ड मेटल जो है वो आप वाज़े तौर पे देख पा रहे होंगे। और हाउ वाइड द बेस प्लेट इज़ फर्स्ट ऑफ ऑल, एंड सेकेंडली ये इसके कुछ ARGB कनेक्टर्स हैं। और साथ ही जो है ये डार्क फ्लैश की ब्रांडिंग के साथ, यहाँ पे आप डार्क फ्लैश की ब्रांडिंग देख सकते हैं। ये इसका एल्युमिनियम रेडिएटर है जिसको अब हम यूज़ करने वाले हैं इंशाल्लाह इस PC बिल्ड में। तो चलिए इसके साथ फैंस जो है वो फिक्स करें। तो ये हैं जी फ़ैन एज शोन अर्लियर, डार्क फ्लैश के बहुत ही खूबसूरत रिंग्स के साथ फ़ैन। और यहाँ पे भी आप एक बड़ी खूबसूरत RGB रिंग जो है वाज़े तौर पे देख पा रहे हैं। तो इनको अब हम करते हैं इंस्टॉल यहाँ पे जी। तो आप देख पा रहे हैं कि हम जो है वो फ़ैन्स हमने रेडिएटर के ऊपर इंस्टॉल ऑलमोस्ट कर लिए और इनको क्रिस क्रॉस मैनर में स्क्रू टाइट कर देंगे सूटेबल टाइटनेस के साथ। तो हमारा लिक्विड कूलर जो है इट्स ऑलमोस्ट रेडी। एंड इट्स फर्मली फिक्स्ड राइट नाउ। तो ये हो चुका है जी रेडी, जैसा कि आप देख सकते हैं। और इस जानिब जो है वो इसकी तमाम केबलिंग मौजूद है विच विल बी हैंडल्ड लेटर ऑन। और इस जानिब जो है वो आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे फ़र्स्ट ऑफ ऑल सामने जो राइट एंड लेफ़्ट पे दो स्क्रूज़ आप देख पा रहे हैं, स्क्रू होल्स, इनके अंदर इसकी जो राइज़न की ब्रैकेट है इसको फिक्स करते हैं और फिर चलते हैं। तो यहाँ पे आप वाज़े तौर पे देख पा रहे होंगे कि हमने इसकी जो ब्रैकेट्स हैं उसको इंस्टॉल कर लिया। तो अब बढ़ते हैं और मदरबोर्ड के साथ इसको, तो अब बढ़ते हैं आगे और इसको अपने सिस्टम की केसिंग के अंदर फ़िट करते हैं।
क्योंकि तमाम नेसेसरी ब्रैकेट्स जो है वो हमने इंस्टॉल कर ली हैं। सामने आप देख पा रहे होंगे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि हमने लिक्विड कूलर जो है इसको वर्टिकल पोजीशन में इसलिए इंस्टॉल किया है यहाँ पे, ताकि लिक्विड जो है वो ड्यू टू ग्रेविटी नीचे जल्दी आ जाए, लेकिन ऊपर जाते हुए इट मे फाइंड सफिशेंट टाइम टू एब्जॉर्ब ऑल द हीट, और इसके अंदर से जो मैक्सिमम कूलिंग इफ़ेक्ट है वो जनरेट हो सके। तो इस पोजीशन में हमने इसको यहाँ पे इंस्टॉल किया है एंड यू कैन सी हाउ नीट एंड क्लीन इट इज़ सो ब्यूटीफुल। तो अब बढ़ते हैं और इस पंप मोटर को जो है वो हम मदरबोर्ड के ऊपर थर्मल पेस्ट की मदद से अप्लाई करते हैं और इसको जो है वो सामने हम फिक्स कर देते हैं। तो यहाँ पे मरला पहुँचा है थर्मल पेस्ट अप्लाई करने का, और सबसे पहले जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे प्रोटेक्टिव लेमिनेशन मौजूद है, तो इसको हम जो है वो उतार लेते हैं एंड यू कैन सी हाउ ब्यूटीफुल द कॉपर बेस प्लेट इज़। तो जैसे कि आप जानते हैं कि यहाँ पे हमने ब्रांड न्यू प्रोसेसर ही यूज़ किया है, लेकिन स्टिल हम इसको एक सॉफ्ट टिश्यू पेपर के साथ वी आर गोइंग टू वाइप इट आउट, ताकि कोई फिंगरप्रिंट स्मज डस्ट वगैरह जो है वो अच्छी तरह से साफ़ हो जाए। तो ये हमने कर लिया इसको साफ़। और जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ये है हमारे पास कुछ थोड़ा सा मुल्तानी सोन हलवा। तो इसको अब हम इस प्रोसेसर के ऊपर जो है वो अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे सूटेबल क्वांटिटी के अंदर ना ये बहुत ज़्यादा होना चाहिए और ना जो है वो बहुत कम होना चाहिए। ज़्यादा होने की सूरत में साइड से ये ओवरफ्लो हो सकता है और कम होने की सूरत में प्रोसेसर जो है वो हीट हो सकता है। आई थिंक सो दिस मच क्वांटिटी सफिशेंट एनफ। और अब हम जो है इसको स्प्रेड नहीं करना, क्योंकि जो कूलर मोटर है उसके प्रेशर के साथ ये खुद ही इवनली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। तो अब हम इस पर ये जो तैयार करके हमने मोटर रखी है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, तो इसको अब हम करेंगे इंस्टॉल। तो जैसा कि यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि हमने कूलर जो है मोटर इसको इंस्टॉल कर लिए, और इसके ऊपर से बिल्कुल हमने प्रोटेक्टिव लेमिनेशन अभी तक नहीं उतारी, जो कि पावर ऑन टेस्ट के दौरान उतारी जाएगी। अंदर जो है वो आप देख पा रही हैं वाज़े तौर पे कि हाउ ब्यूटीफुली इट इज़ क्राफ्टेड, तो नीट एंड क्लीन। अब हम इसमें इंस्टॉल करते हैं ग्राफिक्स कार्ड एंड आई थिंक सो द मोमेंट ऑफ ट्रुथ इज़ नियर बाय, क्योंकि हम पावर टेस्ट की तरफ जाने वाले हैं। तो अब ग्राफिक कार्ड इंस्टॉल करते हैं। तो ये है जी हमारा वही गीगाबाइट 1060 5GB जो कि आपको बिल्ड के शुरू में दिखाया गया था। अब हम इसको इंस्टॉल करते हैं अपने पीसी में। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि सामने हमने ग्राफिक्स कार्ड इंस्टॉल कर लिए एंड यू कैन सी हाउ ब्यूटीफुल इट इज़, नीट एंड क्लीन पीसी बिल्ड। तो इस कूलर मोटर के ऊपर जो है इस प्रोटेक्टिव लेमिनेशन को इस वक्त हटा देते हैं। वाह माशाल्लाह, सो ब्यूटीफुल, यू कैन सी इट इज़ जस्ट लाइक अ मिरर। और यहाँ पे भी आप देख पा रहे होंगे कि MSI का ये जो प्रोटेक्टिव कोटिंग है इसको भी उतार देते हैं। और ये जो सामने प्रोटेक्टिव लेमिनेशन आप देख पा रहे हैं इसको भी बहुत आहिस्तगी से उतार लेते हैं। जैसा कि आपने देखा कि अब ये प्रोटेक्टिव लेमिनेशन हीट सिंक के ऊपर से हमने हटा लिए। तो नाउ इट्स रेडी टू बी पावर्ड ऑन। और यहाँ पे तो आप देख सकते हैं कि व्हाट एन एक्सट्रीम ब्यूटी इट इज़। सामने डार्क फ्लैश का ये का लोगो, इट्स सिंपली अ मिरर, नथिंग एल्स। तो चलिए अब इसको ले चलते हैं पावर ऑन टेस्ट के लिए, बिकॉज आवर मॉन्स्टर बिल्ड इज़ रेडी राइट नाउ एंड इट्स पावर हंग्री। तो चलते हैं इसको पावर ऑन करते हैं, टेस्टिंग टेबल पे लेके चलते हैं। तो पावर ऑन करने के लिए हम इसको टेस्टिंग टेबल पे जो है वो ला चुके हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि तमाम कनेक्शंस जो है वो प्रोवाइड कर दिए गए हैं एंड द मोमेंट ऑफ ट्रूथ इज़ नियर बाय। ऊपर आप जो है ये डस्ट फिल्टर देख सकते हैं और इस जानिब जो है ये फ्रंट से आप 3 ARGB फ़ैन देख पा रहे होंगे। तो ये है जी उसकी ओवरऑल लुक। यहाँ पे फ्रंट पैनल कंट्रोल्स हैं आपके पास। चलिए इसको
पावर ऑन करते हैं। करते हैं जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाओ, ब्यूटीफुल, माशाल्लाह ब्यूटीफुल, ज़बरदस्त। सामने आप XPG की रैम्स डायमंड कट के साथ, और ख़ास तौर पे दिस इज़ हेल ऑफ ब्यूटी जो आप सामने देख पा रही हैं, ब्यूटीफुल। और सामने आप यहाँ पे 3 ARGB फैंस देख पा रहे होंगे। हाउ ब्यूटीफुल इट इज़, माशाल्लाह। वी कंग्रेचुलेट कि अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारा PC जो है परफेक्टली स्पिन कर रहा है। यहाँ पे आप सामने मदरबोर्ड की लाइट्स देख पा रहे हैं, XPG D60G, और साथ ये बहुत ही ब्यूटीफुल इफेक्ट्स के साथ ये कूलर देख पा रही हैं। और सामने जो है वो चूँकि नॉन RGB फ़ैन है, ये देख पा रहे होंगे आप। दूसरी एंड से आपको दिखा देते हैं मज़ीद। ये आप अंदर की जानिब से इसको देख पा रहे होंगे, तीनों RGB फ़ैन, साथ ही इंतहाई खूबसूरत रिंग इफ़ेक्ट के साथ, बहुत ही ज़बरदस्त। और यहाँ पे आप रैम्स के अंदर पल्सेशन फील कर रहे हैं। ये हमारा वो खूबसूरत सा पम्प मोटर है, और इस जानिब जो है वो फ्रंट पे 3 ARGB फ़ैन। एंड फाइनली आवर एफर्ट्स पेड बैक वेरी वेल। और अगर आप भी इस तरह का गेमिंग PC बिल्ड जो है वो हासिल करना चाहते हैं तो gamingstore.pk से कस्टम ऑर्डर पे कोई भी गेमिंग PC आप बनवा सकते हैं। एंड वी आर हैप्पी टू अनाउंस कि हम कोई भी गेमिंग PC कंपोनेंट या गेमिंग PC बिल्ड जो है वो थ्रू आउट पाकिस्तान आपको डिलीवर करवा सकते हैं। मोरोवर जाने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और मज़ीद इस तरह की जो अपकमिंग अनबॉक्सिंग्स एंड रिव्यूज़ हैं उसके लिए अगर आप चाहें तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। द gamingstore.pk की कोशिश हमेशा ये होती है कि बहुत ही सूटेबल प्राइसेस के अंदर आपको एक परफेक्ट और मयारी बिल्ड जो है वो प्रोवाइड की जाए। तो आप चाहें तो हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, हमारी वेबसाइट thegamingstore.pk को विज़िट कर सकते हैं, और वहीं से आप हमें ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं, बिकॉज़ वी आर द लीडिंग गेमिंग PC स्टोर इन पाकिस्तान। जाने से पहले वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग द वीडियो, थैंक्स फॉर योर टाइम, स्टे ब्लेस्ड, अल्लाह हाफिज़।